4 months of using this incredible product from Nature's Nest by Sana Abid. This is their essential hair fix. औरों की तरह मुझे भी हेयर फॉल का इशू था और मेरे बाल ग्रो नहीं हो रहे थे. दिस इज़ व्हेन आई इन्वेस्टेड इन दिस प्रोडक्ट. मैं 4 महीने से इसको इस्तेमाल कर रही हूँ एवरी सिंगल डे, ट्वाइस अ डे. ये टॉनिक एक कन्वीनियंट स्प्रे बॉटल में आता है विच मेक्स एप्लीकेशन वेरी वेरी इजी. आप अपने ड्राई बालों पे या वेट बालों पे इसको अप्लाई कर सकते हो. छोटे छोटे सेक्शंस अपने बालों के ले लें और अप्लाई करें ऑन द स्कैल्प एंड मसाज. आई लाइक टू मसाज एंड वर्क दिस प्रोडक्ट इन. इस प्रोडक्ट को यूज़ करने से मैंने नोटिस किया है कि मेरे बालों का हेयर वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हो गया है. मेरे बाल ग्रो होना शुरू हो गए हैं और कंपैरेटिवली कम गिरते हैं. इस टाइप ऑफ प्रोडक्ट्स को आपने कंसिस्टेंटली और पेशेंटली यूज़ करना है. हर किसी के रिजल्ट्स डिफरेंट होते हैं. मैंने इसको 4 महीने यूज़ किया है और आज दिन तक मैं इसको इस्तेमाल कर रही हूँ. इस्तेमाल करने के बाद जब आप मसाज भी कर लो तो आप अपने बालों को कोम भी कर सकते हो. आई हैव फाउंड दिस प्रोडक्ट टू बी रियली इफेक्टिव एंड आई कैन डेफिनेटली सी अ चेंज इन माई हेयर. आई रियली like this product and I highly endorse it. Please check it out on my recommendation. You can use my code which is GINA10 for a discount. Let me know how it works for you.